बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों को मौसम के बदलने की वजह से गले ख़राब जो होते हैं उसका कहवा बनाने का तरीका सिखाऊंगी। चलें शुरू करते हैं जी। कहवा बनाने के लिए मैंने अदरक ली है और 2-3 टुकड़े मैंने दालचीनी के ले लिए हैं और चीनी ले ली है। तो साथ मैंने पानी उबाइल करने के लिए रख दिया था। ये 4 कप मैंने पानी लिया था, ये उबाइल हो गया। ये 1 इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है, इसको मैं कट करके डाल दूंगी। अब मैं दालचीनी डाल दूंगी। इसको मैंने डाल के एक बॉयल आना और मैंने चूल्हा बंद कर देना है इसका। चूल्हा मैंने बंद कर दिया था। अब मैं इनको कप में डाल लूँगी। कहवा मैंने कप में डाल दिया है। हाफ चम्मच मैं इसमें चीनी डाल दूँगी। आपके पास अगर शहद है तो शहद इस्तेमाल कर लें, उससे ज़्यादा फ़ायदा होता है। मेरे पास नहीं था तो मैंने चीनी डाल दी है। आजकल मौसम बहुत ख़राब हो रहा है, उसकी वजह से सबके गले ख़राब हो रहे हैं, ज़ुकाम लग रहा है। गर्मियों में भी आप ये इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आप लोगों को इससे ज़रूर फ़ायदा हासिल होगा। तो आप बनाएं, इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। अगर आप लोगों को ये कहवा बना हुआ पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।